हेलो दोस्तों, वेलकम टू वायरल हिंदी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के वीडियो में आपसे बात करूंगा आप घर बैठे आपके मोबाइल फ़ोन को कैसे रिपेयर कर सकते हैं। अगर उसके अंदर दोस्तों पानी चला गया होगा, आपका स्पीकर दोस्तों ख़राब हुआ है, तो आपको कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे दोस्तों आपके मोबाइल के स्पीकर में से पानी को रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वायरल हिंदी यूट्यूब चैनल पे नहीं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपके दोस्तों जिस मोबाइल के स्पीकर में पानी चला गया होगा, उस मोबाइल में दोस्तों किसी भी ब्राउज़र पर एक वेबसाइट को आपको टाइप करना है जिसका नाम है fixmyspeakers.com। इसकी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ से भी इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से इसका इंटरफेस शो होगा। आपको यहाँ पे लॉगिन वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं। सिंपली दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन आपको शो हो रहा है, ये दोस्तों पानी का ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक करना है। तो जिससे होगा दोस्तों ये कि ये एक साउंड को जनरेट करेगा, जिससे ऑटोमेटिकली आपके दोस्तों फ़ोन के स्पीकर में से पानी बाहर आ जाएगा उस साउंड के वजह से। तो दोस्तों आपको दोस्तों यहाँ पर आपको किसी चीज़ से कनेक्ट नहीं करना, किसी दोस्तों चार्जिंग केबल से वगैरह। सिंपली दोस्तों मोबाइल के ब्राउज़र पर ये वेबसाइट को ओपन कर लेना है। अब दोस्तों इस बटन को हम प्रेस करते हैं। आपको दोस्तों तब तक चालू रखना है जब तक स्पीकर में से सारा पानी बाहर ना आ जाए, पहले की तरह काम करना चालू हो जाए। तो दोस्तों इस प्रकार से आप घर बैठे आपके मोबाइल फ़ोन को रिपेयर कर सकते हैं। अगर उसके स्पीकर में पानी चला गया होगा तो बारिश के मौसम में दोस्तों इसकी काफ़ी ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगा मुझे कमेंट में बताइएगा। ये वीडियो यूज़फुल लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और वायरल हिंदी यूट्यूब चैनल पे नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपको मिलता हूँ एक और ऐसे यूज़फुल वीडियो के साथ। जय हिंद।